चाहनी प्रेमी माला में बिन प्यारी को ललचाऊं, चाहनी सम्राटों के सब पर हे हरि डाला जाऊं, चाहनी देवों के सिर पर चढ़ूं भाग्य पर इतलाऊं, मुझे तोड़ लेना बनमाली उस पद में देना तुम फेर, मातृभूमि पर शेष चुकाने जिस पर जावे वीर अनेक। इनको लिखा है श्री माखनलाल चतुर्वेदी जी ने और इसका शीर्षक है फूल की इच्छा। धन्यवाद। मैं कक्षा 2 की छात्री हूँ। आज मैं आपके सामने एक कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ। कविता का नाम है नानी तेरी मोरनी को। तो आइए उसका आनंद लेते हैं। नानी तेरी मोरनी को मोर ले गए, बाकी जो बचा था काले चले गए। नानी तेरी मोरनी को मोर ले गए, बाकी जो बचा था काले चले गए। खाके पीके मोटे होके चोर बैठे रेल में, चोरों वाला डिब्बा खटके पहुंचा सीधे जेल में। खाके पीके मोटे होके चोर बैठे रेल में, चोरों वाला डिब्बा खटके पहुंचा सीधे जेल में। नानी तेरी मोरनी को मोर ले गए, बाकी जो बचा था काले चले गए। आप सभी को मेरा नाम फरहाना रहमानी है। मैं कक्षा 5वीं अ की छात्री हूँ। वो देखो माँ, आज खिलौने वाला फिर से आया है, कई तरह के सुंदर सुंदर नए खिलौने लाया है। हरा शब्द की अधिष्ठात्री देवी माँ बागेश्वरी को नमन करती हूँ। सम्माननीय प्रधानाचार्य, मेरे प्रिय शिक्षक शिक्षिकागण और उपस्थित मेरे प्यारे बच्चों, हिंदी पखवाड़े दिवस पर आप सभी को शुभकामनाएं। कहा जाता है कि इतिहास उसी का जीवित रहता है जिसकी भाषा जीवित रहती है। तो क्यों ना हम अपनी भाषा पर गर्व करें। इसी भाव के साथ एक कविता आप सभी के समक्ष समर्पित करती हूँ। हिंदी का बोल हूँ मैं, हिंदी जवान हूँ। हिंदी का बोल हूँ मैं, हिंदी जवान हूँ। गीता का श्लोक हूँ मैं, भगवत पुराण हूँ। गीता का श्लोक हूँ मैं, भगवत पुराण हूँ। मैं हर वतन परस्त को जानो जहान हूँ। धड़के जो सबके दिल में वो हिंदुस्तान हूँ। धड़के जो सबके दिल में वो हिंदुस्तान हूँ। राष्ट्र प्रेम की जन जन में अंतर में जोत जगाएंगे, समस्त विश्व में हिंदी का सम्मान दिलाएंगे। राष्ट्र प्रेम की जन जन के अंतर में ज्योत जगाएंगे, समस्त विश्व में हिंदी भाषा को सम्मान दिलाएंगे। लेते हैं संकल्प स्वदेशी भाषा में बतियाएंगे, समस्त विश्व में हिंदी भाषा के सम्मान दिलाएंगे। समस्त विश्व में हिंदी भाषा के सम्मान दिलाएंगे। मैं और थोड़ा बोलना चाहूंगी। सरलता है, सबलता है, सहज संस्कार है हिंदी। सरलता है, सबलता है, सहज संस्कार है हिंदी। है माँ की गोद हिंदी और पिता का प्यार है हिंदी। है माँ की गोद हिंदी और पिता का प्यार है हिंदी। मेरा अधिकार है हिंदी, मेरा व्यवहार है हिंदी। मेरा अधिकार है हिंदी, मेरा व्यवहार है हिंदी। भवन भाषा का जिस पर है वो दृढ़ आधार है हिंदी। भवन भाषा का जिस पर है
वो दृढ़ आधार है हिंदी। और कभी मीरा, कभी तुलसी, कभी रस खान है हिंदी। कभी मीरा, कभी रस खान, कभी हिंदी है हिंदी। प्रगति पथ का प्रथम सोपान है, उत्थान है हिंदी। प्रगति पथ का प्रथम सोपान है, उत्थान है हिंदी। हमारी जान है हिंदी, हमारी शान है हिंदी। हमारी जान है हिंदी, हमारी शान है हिंदी। जय हिंदी, जय हिंदुस्तान। इस श्रृंखला में हिंदी पखवाड़े के उपलक्ष्य में आप सबके समक्ष एक कविता प्रस्तुत करना चाहूंगी और मेरी कविता का शीर्षक है हिंदी हमारी शान। बच्चों का पहला शब्द है हिंदी, बच्चों का पहला शब्द है हिंदी। माँ के प्रेम की छाया है हिंदी, माँ के प्रेम की छाया है हिंदी। पिता का प्यार है हिंदी, ममता का आंचल है हिंदी, ममता का आंचल है हिंदी। हिंदुस्तान की आवाज है हिंदी, हिंदुस्तान की आवाज है हिंदी। हर दिल की धड़कन है हिंदी। शहीदों की भूमि है हिंदी, शहीदों की भूमि है हिंदी। हिंदुस्तान की ताकत है हिंदी, हिंदुस्तान की ताकत है हिंदी। ज्ञान का सागर है हिंदी, ज्ञान का सागर है हिंदी। हिंदुस्तान का सम्मान है हिंदी, हिंदुस्तान का सम्मान है हिंदी। हिंदुस्तान की संस्कृति का प्रतिबिंब है हिंदी। हर भारतीय नागरिक की पहचान है हिंदी, पहचान है हिंदी, पहचान है हिंदी। धन्यवाद। सुप्रभात सभी को। मैं आज एक कविता प्रस्तुत कर जिसका शीर्षक है लहरों से डरकर कभी हार नहीं, नौका पार नहीं होती। ये सोहन लाल देवरी द्वारा लिखित है। आप लोगों ने देखा भी होगा, अमिताभ बच्चन ने केबीसी में उनको बोला भी था। ठीक है, तो मैं प्रस्तुत करता हूँ। लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। नन्ही चींटी दाना लेकर उड़ती दीवारों पे जब चलती है, नन्ही चींटी दाना लेकर उड़ती दीवारों पर जब चलती है, उड़ती दीवारों से 100 बार फिसलती है, उड़ती दीवारों पे 100 बार फिसलती है। मन का विश्वास रगों में जोश भरता है, मन का विश्वास रगों में जोश भरता है। गिरकर चढ़ना, चढ़कर गिरना ना अखरता है, आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं जाती। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। डुबकियां सिंधु में गोताखोर लगाता है, डुबकियां सिंधु में गोताखोर लगाता है। जा जाकर खाली हाथ लौट आता है, जा जाकर खाली हाथ लौट आता है। मुट्ठी हर बार उसकी खाली नहीं जाती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। और अंतिम पद एक है, असफलता एक चुनौती है, असफलता एक चुनौती है, उसे स्वीकार करो। क्या कमी रह गई देखो, समझो और सुधार करो। जब तक ना सफल हो, जब तक ना सफल हो, नींद चैन को त्यागो तुम। संघर्ष का मैदान छोड़कर मत भागो तुम। बिना कोशिश के जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। धन्यवाद। सुप्रभात सभी को। हिंदी की दशा और दिशा पर डॉक्टर श्याम सुंदर पाठक जी ने बहुत ही सुंदर तरीके से और रोचक अंदाज से ये बताने की कोशिश की है कि हिंदी भाषा को लेकर के अभी बहुत कुछ किया जाना बाकी है। हिंदी की दशा और दिशा को इस कवि ने अपने शब्दों में कुछ यूं पिरोया है। हिंदी अपने ही देश में होती उपेक्षित, वह देश जिसमें लिखी जाती है हिंदी फिल्मों की कहानी अंग्रेजी में, संविधान का मूल पाठ मान्य हो अंग्रेजी में,
और मोबाइल की स्क्रीन पर उंगलियां चलती हो इंग्लिश में, तो स्वयं ही लगा सकते हैं अनुमान की क्या दशा है हिंदी की। राष्ट्रभाषा होने के लिए जूझती हिंदी, अपने सम्मान के लिए संघर्ष करती हिंदी। जहां अंग्रेजी बोले जाने वाला माना जाता हो विद्वान और हिंदी में बोलने वाला महसूस करता हो ग्लानि, तो खुद ही विचारिए कि हिंदी को लेकर हम खुद ही है कितने द्विचित्र वाणी। जहां हिंदी की महत्ता बताए जाने को हिंदी पर ही चुटकुले तो लगाए जा सकते हैं सहज ही अनुमान की किन हालातों में खुद को बनाए रखने को जूझ रही है हिंदी। जिसको निज भाषा पर ना हो गौरव, वो किसी भी मायने में नहीं है राष्ट्रभक्त, क्योंकि राष्ट्रभक्ति की शुरुआत होती है मातृभाषा के सम्मान से। और जिस देश में मातृभाषा से अधिक सम्मान हो उस भाषा का जिसके सदियों तक रहे हम गुलाम और आज भी उसमें से अधिक गुलाम, तो सोचिए क्या अर्थ मनाने का हिंदी दिवस। यदि सच में प्रेम है हमें अपने देश से, तो शुरुआत कीजिए प्रेम करना अपनी मातृभाषा हिंदी से, और ऐसा हुआ तो सारी दुनिया पर राज करेगी हिंदी, बनकर संपूर्ण विश्व के भाल पर सुंदर सी बिंदी। धन्यवाद। आदरणीय प्राचार्य महोदय, मेरे सहकर्मीगण, प्यारे बच्चों और इस कविता पाठन प्रतियोगिता में भाग लेने वाले मेरे उभरते कवि और कावित्रियों, मैं आप सभी के समक्ष एक छोटा सा कविता प्रस्तुत करने वाला हूं। इसका शीर्षक है समाज को आईना दिखाती हुई ये कविता, और इसके जो कवि हैं वो अज्ञात हैं। तो कहां बोलना है और कहां पर बोल जाते हैं, जहां खामोश रहना है वहां मुंह खोल जाते हैं। जहां कटा शीश सैनिक का हम तो खामोश रहते हैं, कटा एक सीन पिक्चर का तो सारे बोल जाते हैं। नई नस्लों के ये बच्चे जमाने भर की सुनते हैं, मगर माँ बाप कुछ बोले तो बच्चे बोल जाते हैं। अगर माँ बाप कुछ बोले तो बच्चे बोल जाते हैं। बहुत ऊंची दुकानों में कटाते जेब सब अपनी है, मगर मजदूर मांगेगा तो सिक्के बोल जाते हैं। अगर मखमल करे गलती फटी चादर तो कोई कुछ नहीं कहता। अगर मखमल करे गलती तो कोई कुछ नहीं कहता। फटी चादर की गलती हो तो सारे बोल जाते हैं। फटी चादर की गलती हो तो सारे बोल जाते हैं। हवाओं की तबाही को सभी चुपचाप सहते हैं। चरागों से जलती तो सारे बोल जाते हैं। चरागों से जलती तो सारे बोल जाते हैं। बनाते फिरते हैं रिश्ते जमाने भर के अक्सर। बनाते फिरते हैं रिश्ते जमाने भर से अक्सर, मगर जब घर में हो जरूरत तो रिश्ते भूल जाते हैं। कहां पर बोलना है और कहां पर बोल जाते हैं। कहां पर बोलना है और कहां पर बोल जाते हैं। जहां खामोश रहना है वहां मुंह खोल जाते हैं। धन्यवाद। जो कविता मैं आज आपको सुनाने वाला हूं वो कविता लिखी गई है गोपाल दास नीरज जी के द्वारा, और ये काफी प्रेरणादायी है। उनके शब्दों को आप सुने, समझें और घर जाके उसको समझने की कोशिश करें। तो उसकी बोल इस प्रकार है। छिप छिप अश्रु बहाने वालों, मोती व्यर्थ बहाने वालों, कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है। छिप छिप अश्रु बहाने वालों, मोती व्यर्थ बहाने वालों, कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है। सपना क्या है? नयन सेज पर सोया हुआ आंख का पानी। सपना क्या है? नयन सेज पर सोया हुआ आंख का पानी, और टूटना है उसका ज्यों जागे कच्ची नींद जवानी।
गीली उम्र बनाने वालों, डूबे बिना नहाने वालों, कुछ पानी के बह जाने से सावन नहीं मरा करता। माला बिखर गई तो क्या है, खुद ही हल हो गई समस्या। आंसू गर नीलाम हुए तो समझो पूरी हुई समस्या। रूठे दिवस मनाने वाले, कटी फटी कमीज सिलाने वाले, कुछ दीपों के बुझ जाने से आंगन नहीं मरा करता। खोता कुछ भी यहाँ नहीं, खोता कुछ भी नहीं यहाँ पर, केवल जिल्द बदलती पोथी जैसे रात उतार चांदनी, पहने सुबह धूप की धोती। वस्त्र बदल कर आने वालों, चाल बदल कर जाने वालों, चंद खिलौने के खोने से बचपन नहीं मरा करता। लाखों बार गगरियां फूटी, लाखों बार गगरियां फूटी, सिकन न आई पर पनघट पर। लाखों बार कश्तियां डूबी, चहल पहल वो वही है तट पर। तम की उम्र बढ़ाने वालों, लौ की आयु घटाने वालों, लाख करे पतझड़ कोशिश पर उपवन नहीं मरा करता। लूट लिया माली ने उपवन, लूटी ना लेकिन गंध फूल की। तूफानों ने तक छेड़ा पर खिड़की बंद ना हुई धूल की। नफरत गले लगाने वालों, सब पर धूल उड़ाने वालों, कुछ मुखड़ों की नाराजगी से दर्पण नहीं मरा करता। छिपे छिपे अश्रु बहाने वालों, मोती व्यर्थ बहाने वालों, कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता। धन्यवाद।